दुआ है कि सबको खुदा शाद रखे, क़यामत तलक उनको आबाद रखे। दुआ है कि सबको खुदा आगही दे, परेशान लोगों के लब को हंसी दे। दुआ है मरीजों को जल्दी शिफा हो, जो बेजुर्म कैदी है जल्दी रिहा हो। जो सूखी है कलियां सरसब्ज कर दे, तू हर एक दामन मुरादों से